गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग। तब लड़की अंदर चल जाती है और इधर ये सिक्योरिटी गार्ड अपना फोन निकालकर सर को कॉल लगा दे और इधर ये सर अपनी गर्लफ्रेंड के साथ मजे ले रहे थे। तभी अचानक से ये कॉल उठा लेता है और बोलता है क्या हुआ। तभी बोलता है अरे साहब मैडम आई है। तभी ये सुनकर काफी घबरा जाता है और अपने गर्लफ्रेंड से बोलता है अरे जल्दी तुम किसी काम में लग जाओ, मेरी बीवी आ रही है। और बोलता है पहले कपड़ा ठीक कर लो कहीं वह देख ना ले। तभी अचानक से मैडम ऑफिस के अंदर आ जाता है और गेट बंद कर देता है और इधर ये लड़की एक पेपर लेकर बोलती है सर आप यहाँ पर साइन कर दो। और इधर ये मैडम अपने पति के पास आकर बोलती है गुड मॉर्निंग बेबी। तभी ये सर बोलता है अरे बेबी आज तुम अचानक से कैसे आ गई ऑफिस। तभी मैडम बोलती है अरे बेबी आज है ना मैं शॉपिंग करने आई थी तो सोचा मैं आपसे मिल लूं दोस्तों। अब ये मैडम सर के साथ जो किया उसे देखने से पहले प्लीज दोस्तों मेरा चैनल का लिस्ट डाउन हो गया है, अपना छोटा भाई समझकर वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दरअसल दोस्तों इसका बीबी कैमरा में सारा खेल देख लिया था और इसको यहाँ से छोड़कर चली